रहीम अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं? करते हैं कि आप सब लोग ठीक होंगे। हाँ जी, अल्हम्दुलिल्लाह से मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो आज हम बहुत मज़ेदार रेसिपी लेकर आए आपके लिए चिकन दम बिरयानी। तो आए बिस्मिल्लाह करते हैं। रहीम, मेरे पास 1 पाव दही है, ये मैं डाल दूँगी। टमाटर मेरे पास 2 बड़े साइज़ के थे, ये मैंने इसमें काट लिए हैं। मैंने इसको ब्राउन कर लिया है ऑयल में या घी में, जिसमें भी आपका दिल चाहे आप फ्राई कर लें इसको। ये मैंने कर लिया। ये मैं इसमें हाफ डाल दूँगी ये, और इतना सा मैंने प्याज बचा लिए, ये हम चावल के ऊपर डालेंगे। ये पुदीना मेरे पास, सब्ज़ मिर्चें इस तरह मैंने 2 अदद काटी हैं, और धनिया ये मेरे पास है, ये मैं इसमें डाल रही हूँ। ये ऑयल है जिसके अंदर मैंने फ्राई किया है प्याज को, ये मैं 2 चम्मच डालूँगी। इससे हमारा मसाला बहुत अच्छे पकड़ में आएगा। ये 3 चम्मच डाल दिए, ठीक है। ये हल्दी 2 चम्मच डाल रही हूँ। गरम मसाला आधा चम्मच। खुश्क धनिया साबित ये भी डाल रही हूँ, इसमें मैं 2 चम्मच डालूँगी। अजवाइन ये भी 1 चम्मच डाल रही हूँ। ये हाफ चम्मच मेरे पास लाल है मिर्च, इसका मैं डाल रही हूँ। और ये चिली फ्लेक्स ये भी मैं इसमें डाल रही हूँ। और ये ज़ीरा ये भी आधा चम्मच डाल रही हूँ। और ये नमक है आधा चाय का चम्मच, ये भी मैं इसमें डाल रही हूँ। आधा अब डाल रही हूँ और आधा मैं चावल में डालूँगी। जी, हमारे मसाले सारे इसमें मैंने डाल दिए हैं, और अभी हम इसको हाथों से इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसके अंदर मैंने कोई भी बिरयानी मसाला या कोई भी लोकल मसाला नहीं डाला, ये सारे मैंने घर के मसाले डाले हैं। और आप भी इसी तरह ही इसी तरीके की बनाइए, इंशाल्लाह आपको बहुत मज़ा आएगा खाने में, और ये बहुत मज़े की बनेंगी। ये देखिए कितने अच्छे से लग गया, ये देखें। और अब हमने इसको 1 घंटे के लिए फ्रिज में रख देना है, ताकि हमारे मसाले अच्छे से चिकन को पकड़ लें, मिक्स हो जाए, अच्छे से लग जाएंगे। ये देखें मिक्स हो गए। अब हमने इनको 1 घंटे के लिए रखना है। ये देखें बहुत मज़े की खुशबू आ रही है इन मसालों की। मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया। अब मैं 1 चम्मच इसमें सिरका डाल दूँगी, आप चाहें तो नींबू डाल सकते हैं। ये देखें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप इसी तरह ही बनाइएगा, तो इंशाल्लाह आपको बहुत मज़ा आएगा खाने में, आपकी फैमिली को बहुत अच्छा लगेगा। ये बहुत यूनिक तरीका है। तो अब हम इसको 1 घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे। चावल के लिए मैंने पानी बॉईल करने के लिए रख दिया। ये 2 अदद कड़ी पत्ता है, 1 और ये 2, और ये 2 ही दालचीनी मेरे पास है। 1 चम्मच मेरे पास नमक डालूंगी, क्योंकि हमने कौरमे में भी आधा चम्मच डाला था, और इसमें मैं 1 चम्मच डाल रही हूँ नमक का। सिरका डालूंगी, आप चाहें तो लीमू भी डाल सकते हैं, मैं सिरके का इस्तेमाल कर रही हूँ। इससे हमारे चावल खिले खिले बनेंगे, जुड़ेंगे नहीं। ये 1 चम्मच सिरका है। अब हमने इसको बॉईल होने तक रख देना है। ये पुदीने के कुछ पत्ते मेरे पास हैं, ये भी मैं डाल दूँगी, इससे चावलों में खुशबू बहुत मज़े की आएगी। रहमानिर्रहीम, ये देखिए माशाल्लाह से कितना ज़बरदस्त कलर आया है। और अब मैं ये इसमें डाल दूँगी चावल। मेरे पास सेला चावल है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम 1 किलो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, देखें हमारे चावलों को बॉयल आ गया अच्छे से। और अब हमने इसकी हाई से मीडियम कर देनी है फ्लेम इसकी, तो ये मैंने हल्की कर दी है। तो अब हमने इसको इतना मतलब करना है कि इसकी सिर्फ 2 कनी रह जाए चावल की। अभी तो बहुत कच्चे हैं, ये देखें मेरे पास सेला चावल है, तो ये थोड़ा टाइम भी लेंगे। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ये देखें जी हमारे चावल में 2 कनी रह गए, तो इतना ये बहुत है इसके अंदर। और क्योंकि हमारे उसमें भी मसाले में भी पानी है, अभी मैं कर लूँ। जैसे कि हमारा
पूरा 1 घंटा हो गया और हमने चिकन को बाहर निकाल दिया है। ये आप इसकी कंडीशन देखें कैसे माशाल्लाह ज़बरदस्त लग रही है। ये मेरे पास घी है, आप भी घी में ही बिरयानी बनाइएगा। तो आए बिस्मिल्लाह करते हैं, क्योंकि घी में बहुत मज़े का टेस्ट आता है। मैंने 1 चम्मच भर के डाला है बस। जी घी हमारा हो गया है। ये मेरे पास कड़ी पत्ता है, लौंग, ये काली मिर्चें, दालचीनी और ये इलायची, बड़ी इलायची, ठीक है। ये सारे मिक्स मसाले ये मैं इसमें डाल दूँगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये हमने हल्का सा फ्राई कर लिया। अब जो मेरे पास मसाला है जो हम लोगों ने बनाया है चिकन का, वो बीच में डाल दूँगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब हमने इसको अच्छे से भूनना है और आप यकीन जाने इतने मज़े की इसकी खुशबू आ रही है सिर्फ मसालों की। मैंने बाहर का कोई मसाला नहीं इसमें डाला और अभी मैंने इसको भी भूनना भी है। बस आधा चम्मच है धान मिर्च का, ये भी मैं इसमें डाल दूँगी। कम ही डालिए क्योंकि स्पाइसी फुल हो जाएगी, और अगर आप चाहते हैं तो स्पाइसी ज़्यादा खाना तो आप 1 चम्मच डाल सकते हैं। मैंने आधा चम्मच डाला है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें इसकी इस कंडीशन में ये आ गया। हमने इसको बिल्कुल भी भूनना नहीं है। हमारा गोश्त चिकन का ही हद तक गल चुका है। ये अभी कुछ कसर रहती है वो हम चावल में भी डक कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे मेरे पास 4 से 5 अदद आलू बुखारे ये डाल दूँगी इस तरह। और अब हमने इसकी आग बंद कर देनी है। ये चावल हो गए हैं तो अभी आप देखें इस चिकन में भी पानी है। अब हमने इसको पहले हल्की आंच पे 2 मिनट के लिए पका लिया। अब मैं इसमें चावल डालूंगी। जी ये देखें माशाल्लाह से हमारा हो गया, चिकन भी इसमें हो गया, गल गया। तो अब हम इसमें चावल डालेंगे और इसलिए मैंने ये इसको 2 कनी रखे हैं अपने चावल के, कि पानी इसमें इतना है कि हमारे चावल इसमें खुश्क हो जाएंगे, जज़ब हो जाएंगे। और ये दम बिरयानी है और ये इसी तरह ही बनेगी। हमने भूनना नहीं है कौरमे को, इसको थोड़ा सा पानी रखना है ताकि हम जब चावल डालें तो हमारे ये चावल इसमें गल जाए अच्छे से और हो जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने हल्की आंच कर दी है। ये जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये मैं इसमें ज़्यादा रंग डाल दूँगी। ये इंशाल्लाह ये हमारी 3 किस्म की एक तरह से बिरयानी हो जाएगी। ये देखिए आप, येलो कलर भी इसमें आ जाएगा, मसालेदार भी बन जाएगी। और ये जो मैंने खुश्क प्याज रखा हुआ था पहले से ही, ये देखें फ्राई किया हुआ, ये मैं बीच में डाल दूँगी, ठीक है। और ये धनिया, पुदीना, नींबू, सब्ज़ मिर्चें ये मैं डाल दूँगी। और ये मैंने 2 चम्मच घी डाले हैं, देसी घी है, घर का बना हुआ। इससे चावलों में शाइन बहुत अच्छी आएगी और टेस्ट भी बहुत मज़े का हो जाएगा। तो और अब हम इसको 15 मिनट के लिए दम लगा देंगे हल्की आंच पे। ये हल्की आंच पे हम इसको दम करेंगे 5 मिनट के लिए। पहले अलग दम किया, अब कपड़ा लगा के फिर मैं दम कर रही हूँ। रहीम आए देखते हैं, हमारे 15 मिनट हो गए हैं माशाल्लाह से। माशाल्लाह देखिए आप इसकी लुक चेक करें, और चावल भी हमारे ये देखिए गल गए हैं। तो चले आए बिस्मिल्लाह करते हैं और मैं आपको नीचे से दिखाती हूँ हमारा चिकन और चिकन का पानी। ये देखें आप माशाल्लाह माशाल्लाह, ये देखें कैसे खिले खिले हमारे चावल, खुशबूदार चावल। ये देखें आप, जी देखें हमारे राइस कितने माशाल्लाह से जूसी जूसी और कितने खिले खिले हैं। ये देखें आप, जबकि इसमें कितना ज़्यादा पानी था। देखें, ये देखें माशाल्लाह से कितना ज़बरदस्त हमारा गोश्त गला हुआ है। ये देखें
टूट रहे, हाथ लगाओ टूट रही है। तो चले आए डिश आउट आपको मैं करके दिखाती हूँ। ये देखिए माशाल्लाह से 3 किस्म की बनी है। ये मसालेदार, साथ में ये मसाला है, ये साथ में ऑरेंज चावल हमारे आ रहे हैं राइस, और ये देखें बाकी ये सादा चावल हमारे भी। ये देखें अब जी आप भी इसी तरह ही सेम इसी मसालों के साथ इसी तरह ही बनाइएगा, आपको बहुत मज़ा आएगा। और बहुत मज़े के बने हैं ये हमारे चावल। जी देखें माशाल्लाह से कैसे ज़बरदस्त जूसी जूसी बने हैं। और ये मैं आपको ये दिखाती हूँ, ये देखें यहाँ से भी हो रहा है। ये देखें आप माशाल्लाह से, ये देखें आप बहुत गर्म है और बहुत बहुत मज़े के बने हैं। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा मेरी रेसिपी को, और इंशाल्लाह से आपको बहुत पसंद आएगी। प्लीज़ मेरे चैनल को आप लाइक किया करें, सब्सक्राइब किया करें, शेयर किया करें ज़्यादा से ज़्यादा। बहुत शुक्रिया। जी ये देखें नीचे से भी बिल्कुल खुश्क पानी हो गया। ये देखें आप, ये मसाला है हमारा, ठीक है। ये देखें आप, और ऊपर ये वाइट चावल है। आप इनको अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा, ठीक है। ये देखें खिले खिले और जूसी चावल है और बहुत मज़े के हैं।